बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं हाजी रफ़ाकत। आज बनाएंगे मज़ेदार सा चिकन पकौड़ा। कैसे बनता है और कैसे बनाया जाता है, तो इंशाल्लाह ताला आज मैं आपके साथ ये रेसिपी शेयर करने वाला हूं। तो आइए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। ये हमारे पास एक बड़ा देचका है। इस देचके में 6 लीटर पानी इसमें ऐड करेंगे और साथ ही इसमें 3 बड़े चम्मच हल्दी पाउडर और 3 चम्मच इसमें जाएंगे नमक के। टेस्ट के लिए, जायके के लिए, तो साथ ही इसमें जाएगा अंगूरी सिरका। आपने 4 बड़े चम्मच इसमें अंगूरी सिरका ऐड करना है। तो हमारे पास 6 किलो चिकन, ये चिकन को अच्छे तरीके से हमने पहले धो लिया, साफ कर लिया और इस टाइम पे आके इसमें ऐड करेंगे। ऊपर से कवर करके इसको 15 मिनट के लिए कुक करेंगे और 15 मिनट हमारे कुक हो चुके हैं। तो आइए चिकन को हम दोबारा चेक करते हैं। और हमें कम से कम ये 50% ये टेंडर चाहिए चिकन। ये देखें कि माशाल्लाह हड्डी इसने छोड़ दी है और इस फ्लेम हमने बंद कर दिया और इसको किसी खुले बर्तन में चिकन को हम निकाल लेंगे कि हमने आज बनाना है चिकन पकौड़ा। हमारे दोस्त का एक छोटा सा फंक्शन था, तो इसमें मैंने सोचा कि चिकन पकौड़े की रेसिपी बनाते हैं तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करते हैं। और ये देखें कि इसको इसी तरीके से आपने खुले बर्तन में ऐड करना है, तो इसको ठंडा होने देना है। तो अब इसका कोटिंग तैयार करते हैं। ये हमारे पास 1 किलो बेसन है और 200 ग्राम हमारे पास चावल का आटा और कॉर्नफ्लोर, और इसमें जाएगा 50 ग्राम लाल मिर्च पाउडर और अदरक लहसुन पाउडर 50 ग्राम और हल्दी पाउडर इसमें 30 ग्राम और खुश्क धनिया पाउडर इसमें 50 ग्राम जाएगा और तिक्का मसाला इसमें 40 ग्राम जाएगा और गरम मसाला जाएगा इसमें 20 ग्राम और साथ ही इसमें जाएगा नमक। ये तमाम मसाले अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा इसमें ऐड कर सकते हैं, ये कोई मसला नहीं। साथ ही इसमें थोड़ा सा आपने सिरका, अंगूरी सिरका ऐड करना और 2 बड़े चम्मच इसमें जाएगा लेमन का रस और साथ ही इसमें पानी आपने ऐड कर देना है। पानी आपने बहुत ज़्यादा इसमें ऐड नहीं करना। तो हाथ की मदद से ये आपने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है कि हमने इसका एक मिक्सचर तैयार करना है। और ये बहुत ही अहम स्टेप है, जो अच्छे तरीके से आप इसका मिक्सचर तैयार कर दें तो इंशाल्लाह ताला आपका चिकन पकौड़ा मज़ेदार बनेगा। तो हाथ की मदद से, अपनी उंगली की मदद से आपने ज़ुबान में थोड़ा सा इसको टच करना है, तो आपको टेस्ट का पता चल जाएगा कि हमारा टेस्ट कितना है। अगर कोई कमी पेशी है तो आप इस टाइम पे आके इसकी पूरी कर सकते हैं। ये देखें माशाल्लाह हमारा मिक्सचर तैयार हो चुका है। तो ये देखें कि चिकन भी हमारा बिल्कुल जो पहले हमने बॉयल किया है वो ठंडा हो चुका है और जो हमने मिक्सचर तैयार किया इसके ऊपर ऐड करेंगे। तो बहुत ज़्यादा लोग चिकन पकौड़ा बनाते हैं तो जो कच्चा चिकन होता है उसके ऊपर मसाला लगाते हैं, वो अंदर से सही नहीं बनता, उसके अंदर से स्मेल आती है। तो इस तरीके से आप चिकन पकौड़ा बनाएंगे तो इंशाल्लाह ताला आपको 100% इसका रिजल्ट मिलेगा। खस्ता, जूसी और क्रिस्पी मज़ेदार आपका चिकन पकौड़ा इंशाल्लाह ताला बनेगा। तो इसकी कोटिंग करके आपने एक काम करना है कि इसको आपने छोड़ देना है उतनी देर तक। अगला हमारा प्रोसेस है कि हमने देश का चूल्हे के ऊपर रख दिए, इसमें 3 किलो कुकिंग ऑयल इसमें ऐड करेंगे और इसको गर्म होने देंगे। उतनी देर तक हम इस वाइट सफ़ेद तिल इसके ऊपर लगाएंगे खूबसूरती के लिए। असल हमारा शादियों वाला, फंक्शनों वाला चिकन पकौड़ा इंशाल्लाह ताला आज बनने वाला है। तो बहुत ही ज़बरदस्ती ये रेसिपी है। और ये देखें कि ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। स्टेप बाय स्टेप इसी तरीके से इसमें ऐड करते जाएंगे और इसको फ्राई करेंगे 10-15 मिनट के लिए। आपने इसको मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है, बहुत हाई फ्लेम नहीं आपने करना कि ऊपर से जो इसका मसाला है वो जल जाए, तो आपका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। थोड़ा तहम्मुल से आपने काम लेना है। तो इंशाल्लाह ताला मज़ेदार आपका चिकन पकौड़ा, जितना भी आप बाज़ार से ढाबों में और आप ख़रीदते हैं, तो इंशाल्लाह ताला ये रेसिपी आप घर में बना सकते हैं। कोई मुश्किल काम नहीं है, बहुत ही ईजी, बहुत ही आसान ये रेसिपी है। ये देखें माशाल्लाह 10-15 मिनट हमने इसको फ्राई किया, तो ये देखें माशाल्लाह इसका गोल्डन सा कलर आ चुका और हमें इस कंडीशन का ही चाहिए। तो ये देखें माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह चिकन पकौड़ा हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। अगर हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, एक प्यारा सा कमेंट कर दें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक
पहुंच सके तो हमारे चैनल पे बहुत ही प्यारी प्यारी रेसिपी, कमर्शियल रेसिपी आपको मिलेंगी। हमारे चैनल का विजिट करें, हमारे चैनल को सपोर्ट करें। ये आप दोस्तों का प्यार है, मोहब्बत है, इनाम है। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको शाद रखे, आबाद रखे, हमेशा के लिए सदा खुश रहे। तो हमारे चैनल को सपोर्ट करते रहें। आप दोस्तों की हमें ज़रूरत है, हमारे चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अल्लाह।